होप सो यू आर डूइंग गुड। सो गाइज़ ये ब्लॉग बनाने का मेरा ये मतलब था कि भाई मैंने एयर फिल्टर चेंज किया था ना, और अभी मैं बाइक चला के आया, ठीक है। ये देखो आगे पुलिस वाले हैं। तो मेरा इंजन जो है करंटली काफ़ी मतलब हीट है, जिस पे जो एयर है वो एकदम प्रॉपरली और स्मूथ आएगी, ठीक है। सो अभी हम बनाएंगे एक प्रॉपर रॉ वीडियो, ठीक है, जिसमें आप एक बार रॉ वीडियो, ठीक है, जिसमें मैं बोलूँगा बहुत कम और प्रॉपर रॉली शूट होगी ये वीडियो, जिसमें आपको सिर्फ आवाज़ मिलेगी और मज़ा आएगा इस वीडियो में गाइस। होप सो ये वीडियो आपको परफेक्ट बताएगी कि भाई क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और क्यों करना चाहिए भाई एयर फिल्टर चेंज, ठीक है। कैसे वाला तो हो गया है, और अब जो आपको ना एक रॉ साउंड मिलेगी इस बाइक की, और विदाउट एनी एग्जॉस्ट मॉडिफिकेशन। अभी जो मफलर है वो एकदम स्टॉक, एकदम ओरिजिनल है। सो होप सो मैं बैंड पाइप के लिए सोच रहा हूँ। सो डू कमेंट्स में क्या मेरे को बैंड पाइप पे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। सो सुनो, तो भाई जैसे कि आपको आवाज़ आ ही रही होगी कि भाई ये आवाज़ एकदम परफेक्ट साउंड है, एकदम मतलब परफेक्ट ब्लेंड विद एवरीथिंग। और आज का जो मौसम है ये बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, तो तभी मैंने बोला कि भाई एक रॉ साउंड का वीडियो बनाना चाहिए, जिसमें मैं बीच बीच के पार्ट में मैं काफ़ी कुछ नहीं बोलूँगा, और वहाँ पे आपको सिर्फ प्योर रॉ साउंड मिलेगी आपको, और प्योर मोटो। तो ये रही मेरे सामने मेरी बाइक। अभी मैं रुका था बिकॉज भाई मैं काफ़ी टाइम से बाइक चला रहा हूँ, तो मैं थक गया था। तो ये देख लो, यहाँ से आपको पूरा जस्टिफाई हो ही पा रहा होगा कि भाई कितनी ज़्यादा लोड है। और भाई एक बंदा मेरे को कमेंट करा था मोस्ट बेकार मोड, ठीक है भाई। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में नहीं नॉलेज है तो, और अगर वो चीज़ नहीं हुई है यूट्यूब पे इतनी ज़्यादा, तो किसी को, ठीक है, हेट ना करना चाहिए। इस पर डिटेल लॉन्ग वीडियो बनेगा जिस पे आपको पता। और मेरे को यार एक चीज़ बताओ कि क्या मेरे को इस पे छोटा मडगार्ड लगाना चाहिए जो ड्यूक 390 के Gen 2 वाला है, तो क्या मैं उसको ऑप्ट करूँ इसकी जगह? बिकॉज वो ना मेरी बाइक ऑलरेडी शॉर्ट है और वो थोड़ा सा ऊपर मतलब आ गया था उस नोट जो मैं बोल रहा था कि भाई बहुत प्यारा है। बाकी अभी मैंने किया इग्निशन ऑन, ठीक है। मैं भी आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक है। ठीक है, ये आया आइडल पे, गोप्रो शायद है मेरा हेड है यार। मेरा यही था। होप सो आपको व्लॉग पसंद आया हो। डू लाइक शेयर सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज।